अगर आपको ज़ुकाम, खांसी और सांस लेने में दिक्कत आ रही है, सांस लेने में आपको परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, या थोड़ी सी ठंड पड़ती है या जैसे ही सर्दी आती है तो इन मसाइल का आपको सामना करना पड़ता है, तो आज की इस वीडियो में मैं एक बहुत प्यारा नुस्खा आपके लिए लेकर हाजिर हुआ हूँ। आपने वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है। जब ये प्रॉब्लम आती है तो लोग मेडिसिन्स का इस्तेमाल करते हैं, जैसा कि पैरासीटामोल और दूसरी मेडिसिन्स। ये जो मेडिसिन्स हैं ये आपके ज़ुकाम को और आपके बलगम को अंदर ही अंदर जमा देती हैं और आपके दिमाग में खुश्की पैदा करती हैं। तो ये जो नुस्खा है, अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो ये आपकी न सिर्फ खांसी को दूर करेगा बल्कि आपके नज़ला ज़ुकाम इसको दूर करेगा, और साथ साथ जो आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। आगे चलने से पहले आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा, अगर चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरा और आपका जो लॉन्ग टर्म रिलेशन है वो बना रहे। दोस्तों, पान के पत्ते के बारे में, इसके बेनिफिट्स के बारे में आपने बहुत ज़्यादा सुन रखा होगा। ये जो पान का पत्ता है ये ना सिर्फ कत्था, चूना और सुपारी के लिए काम आता है, बल्कि ये जो पान का पत्ता है इसमें कुछ ऐसी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो इसको पावरफुल दवा बना देते हैं। सदियों पहले जब लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो रही होती थी तो लोग पान का पत्ता इस्तेमाल किया करते थे। ये जो पान का पत्ता है, ये जो पान है, ये एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ रखता है। अगर आपके गले में ख़राश हो रही है, या आपको सीने में जकड़न हो रही है, या आपको सांस लेने में प्रॉब्लम आ रही है, तो ये जो पान का पत्ता है ये आपको इसमें रिलीफ़ प्रोवाइड करता है। इसके अलावा ये जो पान का पत्ता है ये एक नेचुरल डीकंजेस्टेंट के तौर पर काम करता है, और ये आपके सीने की जकड़न को, आपके गले की ख़राश को और आपके सांस लेने का जो मसला है इसमें मदद प्रोवाइड करता है। दोस्तों, इसके अंदर एक कंपाउंड मौजूद होता है जिसे यूजिनोल बोला जाता है, जो कि लौंग के अंदर भी मौजूद होता है। ये आपके इम्यून सिस्टम को सपोर्ट करता है, साथ साथ आपका जो सांस लेने की जो दिक्कत आ रही है उसमें भी आपकी हेल्प प्रोवाइड करता है। तो दोस्तों, ये कुछ बेनिफिट्स थे पान के पत्ते के। अब हम ये सीखते हैं कि हमने उस रेमेडी को तैयार कैसे करना है। आपने 2 बड़े फ्रेश जो पान के पत्ते हैं वो ले लेने हैं और उनको धोकर उन्हें सुखाकर रख लेना है अपने पास। आपने एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का ले लेना है, 3-4 लौंग ले लेनी है, और 1 टीस्पून आपने लेना है शहद। इसको अपने पास रख लेना है। अब आपने करना क्या है कि 1.5 कप पानी लेना है, उस पानी को आपने पकने के लिए रख देना है। उसके अंदर आपने जो फ्रेश पत्ते लिए थे उसे छोटे छोटे पीसीस करके उसके पानी के अंदर डाल देने हैं, और ताकि इसका जो एसेंस है वो सही तरीके से पानी में रिलीज़ हो सके। उसके बाद आप उसमें लौंग डाल दें और अदरक बारीक पीस कर उसके अंदर डाल दें और उसको पकने दें, और इसे तब तक पकने देना है जब तक वो 1.5 कप से 1 कप ना रह जाए। उसके बाद उसे उतार लें, उसको छान लें और उसके अंदर आप 1 चम्मच शहद मिला लें। अच्छा, अक्सर लोग ये कहते हैं कि अगर गर्म उसमें अगर शहद मिलाएंगे तो जहर बन जाएगा। ऐसी कोई बात नहीं होती। अगर आपको वहम है तो आप उसे थोड़ा सा ठंडा कर लें, उसके बाद उसे शहद मिला लें। उसके बाद आपने इसे इस्तेमाल कब करना है, आपने इसे सुबह के वक्त इस्तेमाल करना है, और 1 कप सुबह के वक्त इस्तेमाल करना है और 1 कप आपने रात को इसका इस्तेमाल करना है। आपने कोशिश ये करनी है कि गरम कप लें, सुबह भी और रात को भी। इसके इस्तेमाल से आप देखेंगे कि जो सीने से खर की आवाज़ें आ रही होती हैं, जो बलगम आ रहा होता है, या जो खांसी आपको हो रही होती है, उसमें बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा नज़र आएगा। लेकिन कुछ आपको मैं थोड़ा सा ये बता दूं कि आपने एहतियात क्या क्या करनी है, इसके अंदर प्रिकॉशंस क्या क्या हैं इसमें। एक चीज़ तो ये कि आपने इसको 2 से ज़्यादा दफ़ा नहीं पीना दिन में, क्योंकि अगर आप ये समझते हैं कि नेचुरल चीज़ है, इसको हम ज़्यादा मरतबा पी लें तो ज़्यादा मरतबा इस्तेमाल नहीं करना, सिर्फ 2 दफ़ा आपने इस्तेमाल करना है। दूसरा, आपने जो पान के पत्ते हैं उसको अच्छे से वॉश करना है, क्योंकि इसमें कुछ केमिकल्स भी हो सकते हैं जो कि बॉडी के लिए हार्मफुल, नुकसानदेह हो सकते हैं। इसके इस्तेमाल के बावजूद अगर आपको अफाका नहीं हो रहा, आपकी जो खरकर है वो नहीं जा रही, आपको सांस लेने में अभी भी प्रॉब्लम आ रही है, तब आप डॉक्टर से कंसल्ट करें। अगर आप बच्चों को इस्तेमाल करवाना चाहते हैं तो 7 साल से जो कम उम्र के बच्चे हैं उनको आपने नहीं देना। 7 से 14 साल के दरमियान जो बच्चे हैं उनको हाफ़ डोज कर दें, आप हाफ़ डोज दे सकते हैं। और 14 साल से जो उम्र के बड़े बच्चे हैं उनको एडल्ट वाली डोज़ देनी है, यानी वो सुबह और रात को 1 कप पी सकते हैं। तो इसको इस्तेमाल करें, बहुत ही शानदार रिज़ल्ट्स आपको मिलेंगे। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें। दुआओं में याद रखिएगा दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।